हेलो गाइस, हाँ तो दोस्तों, आज हम लोग अपने जंगल के इलाके में धमधम्मा आए हुए हैं। यहाँ इसे बगमंदवा के नाम से भी जाना जाता है। शायद पहले यहाँ बाघ का मान था। और ये जो चट्टान दिख रही है, यहाँ पर पैर से जोर से लात मारने से धम धम बजता है, इसीलिए यहाँ का नाम धमधम्मा रखा गया है। यहाँ का नज़ारा देखिए, चारों तरफ पत्थरों से बनी ये चट्टान आप देख सकते हैं। कई पत्थरों के छोटे से टुकड़े भी हैं। अरे साला बड़ा वाला देखिए, आप वीडियो में बने रहिए और भी बहुत कुछ दिखाने वाला हूँ। नज़ारा देखिए, चारों ओर जंगल ही जंगल, जंगलों से घिरा ये चट्टान, ये धमधम्मा पर्यटन स्थल। और नज़ारा देखिए चारों ओर का देखिए। और यहाँ एक बेहद ही खूबसूरत घास है, पता नहीं इसका क्या नाम है। मैंने एक वीडियो में देखा कि इस घास को आप अगर पानी में रखते हैं तो ये धीरे धीरे फूल के बड़ा हो जाता है। देख सकते हैं इस घास को, घास है या क्या है, कुछ भी है, लेकिन पानी में इसे डालने से बड़ा हो जाता है। तो देखिए, इस चट्टान में पूरी तरह से फैली हुई है। और देखिए, मैं आप लोगों को आवाज़ सुनाता हूँ धम धम से जो करता है, तो बने रहिए हमारे साथ। आप लोग को दिखाता हूँ, देखिए घास कितनी फैली हुई है। और आवाज़ सुनाता हूँ मैं, आप लोगों को वीडियो में अच्छे से सुनाई नहीं दे रहा होगा, आप अपने कानों से आकर सुन सकते हैं। और ये सुनिए, वीडियो में अच्छे से सुनाई नहीं दे रही होगी तो आप लोग खुद से अपने कानों से आकर सुन सकते हैं। और ये देखिए, यहाँ दीवार टाइप सा कुछ बना हुआ है, पता नहीं पहले यहाँ राजा महाराजा का कोई गढ़ था या क्या था, ऐसा ही लगता है। आप आवाज़ सुनिए, अच्छा से सुनाई नहीं दे रहा होगा, आप अपने कानों से आकर सुनिए तो सुनाई देगा अच्छे से। देखिए दीवार सा दिखता है, पता नहीं पहले कोई महल था या क्या था, राजाओं का घर था क्या था। एक बार मैं सुना था कि पहले यहाँ राजा रहा करते थे। देखिए दीवार, और ये देखिए यहाँ गेट सा कुछ नज़र आता है, यहाँ लगता है कि द्वार था। देखिए आगे तक भी ये दीवार गई है। देखिए यहाँ का नज़ारा बहुत ही बेहद खूबसूरत दिखने में लगता है। और आवाज़ सुनिए आप धम धम से, इसीलिए इसका नाम धमधम्मा रखा गया है। आप सुन सकते हैं और देखिए।